हेलो गाइस, आपका एक बार फिर से हमारे इस वीडियो में स्वागत है। तो दोस्तों, इस वीडियो में मैं आपको गले की सूजन, खराश और दर्द के लिए एक सिरप के विषय में बताऊंगा जो आप इस वीडियो में देख रहे हैं। दोस्तों, मौसम बदलते ही गले में खराश होना आम बात है। सामान्य शब्दों में गले में खराश गले का संक्रमण है। आमतौर पर गले का संक्रमण वायरस या बैक्टीरिया के कारण होता है, लेकिन ज्यादा गले की खराश वायरस के कारण होता है। यह कुछ समय बाद अपने आप ठीक हो जाता है, लेकिन यह जितने दिन रहता है काफी तकलीफ देता है। इसके लक्षणों में गर्दन में सूजन होना, गले में दर्द होना, निगलने में कठिनाई होना, पेट में दर्द होना आदि समस्याएं होती हैं। तो दोस्तों, आप एम्ब्रोलाइट डी प्लस सिरप कैसे यूज करते हैं और क्यों यूज करते हैं, आइए इसके विषय में जान लेते हैं। तो एम्ब्रोलाइट डी सिरप सूखी खांसी, सर्दी, छींकना आदि बीमारियों में दिया जाता है। जैसे खांसी आते समय आपको कई प्रकार की समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं, जैसे उच्च बुखार हो जाता है, मांसपेशियों में खिंचाव आ जाता है, पीठ में दर्द होने लगता है। ऐसी समस्याओं में आपको एम्ब्रोलाइट डी सिरप का प्रयोग करना चाहिए। तो दोस्तों, अब आइए हम एम्ब्रोलाइट डी सिरप किन सामग्रियों से मिलकर बना हुआ है इसके विषय में जान लेते हैं। तो एम्ब्रोलाइट डी सिरप निम्न सामग्रियों से मिलकर बना हुआ एक अच्छी दवा है, जिसका कंपोजिशन सेट्रिजिन 5 mg और डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन 10 mg और पी सेडोफेड्राइन 30 mg और मेंथाल 1.5 mg मिला हुआ है। तो दोस्तों, ये आप इस रैपर पे देख सकते हैं जो इस डब्बे पे लिखा हुआ है। आप किसी भी केमिस्ट शॉप पे आप जाके इस दवा को ले सकते हैं और अच्छा ये काम करता है खांसी के लिए। तो दोस्तों, अब आते हैं हम एम्ब्रोलाइट डी सिरप के कुछ साइड इफेक्ट के विषय में भी जान लेते हैं। तो एम्ब्रोलाइट डी सिरप के कुछ साइड इफेक्ट हैं, लेकिन संभव नहीं है। लेकिन आपको कोई भी ऐसी समस्या का पता चलता है जो खांसी से संबंधित न हो और वह लंबे समय तक रहे, तो आप इस सिरप का प्रयोग बंद कर दें। जैसे त्वचा पर चकत्ते का पड़ना और सिर में दर्द होना और पेट में दर्द होना और दौरे जैसी संबंधित कुछ समस्याएं उत्पन्न होती हैं, तो तुरंत इस सिरप को बंद कर दें। और उल्टी जैसी समस्या होती है तो भी आप इस सिरप का लेना बंद कर दें और डॉक्टर से कंसल्ट करें। तो अब आते हैं यह हमारे शरीर में किस प्रकार कार्य करता है इसके विषय में जान लेते हैं। तो एम्ब्रोलाइट डी सिरप निम्न क्रियाएं करके मरीज की स्थिति में सुधार करती है। जैसे मस्तिष्क के हिस्से में खांसी उत्पन्न करने वाली गतिविधि को कम करती है और रक्त वाहिकाओं को सिकोड़कर नासिका मार्गों में सूजन को कम करती है, जो हमारे गले में सूजन हो जाता है। तो दोस्तों, अब हम इसके प्रयोग करने के कुछ सावधानियों के बारे में भी चर्चा कर लेते हैं। तो एम्ब्रोलाइट डी सिरप का प्रयोग करने के कुछ सावधानियों के विषय में भी आपको जान लेना चाहिए। जैसे इस दवा के साथ कैफीन का प्रयोग नहीं करना चाहिए। इस दवा को सोने से पहले ही ले लें, सोते समय न लें। और दोस्तों, अल्कोहल के साथ इसका प्रयोग न करें। तो दोस्तों, अब इसके डोजेस के विषय में बात कर लेते हैं कि ये इसको कैसे प्रयोग करना चाहिए और किनको, मतलब एडल्ट को कितना देना चाहिए और आप बच्चों को कितना दे सकते हैं। तो दोस्तों, यह आप जो बड़े हैं 12 प्लस एज के हैं उनको 10 ml, इस कैप के ऊपर ये कैप लगा हुआ है, इसमें से आप 10 ml उनको दे सकते हैं सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम। ये 10 ml का आप देख रहे हैं निशान यहाँ पे, यहीं पे आपको 10 ml सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम देना है। और इसके प्रयोग के बाद आपको पानी नहीं देना है। और जो 5 साल के ऊपर बच्चे हैं उनको 5 ml आप सुबह, दोपहर, शाम 3 टाइम दे सकते हैं। तो दोस्तों, एक बात और जान लेते हैं कि यह मेडिसिन गर्भवती महिलाओं को नहीं देना चाहिए। और दोस्तों, एक बात और, यदि आपकी कोई खुराक छूट जाती है तो याद आने पर जल्दी से जल्दी खुराक का सेवन करें। यदि आपकी अगली खुराक का समय नजदीक है तो छूटी हुई खुराक छोड़ दें और अपने खुराक को समय पर लेना चालू करें। तो दोस्तों, यह समय पर लेना अति आवश्यक है, इसको न भूलें। तो दोस्तों, आपने हमारे इस वीडियो को लास्ट तक देखा, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद।